बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आखिर कब तक कराची में गरज-चमक और तेज़ हवाओं के साथ मानसून की मूसलाधार और शदीद बारिशों का आगाज़ होगा? तमाम तफसीलात वीडियो में मौजूद है। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले 3 से 4 रोज़ यानी 5, 6, 7, 8 अगस्त तक कराची में गरज चमक के साथ बारिश के 50% इम्कान है। आने वाले 4 दिनों के दौरान बारिशों के 1 से 2 स्पेल गुजर सकते हैं, लेकिन उनकी शिद्दत दरमियानी होगी, ज़्यादा तेज़ नहीं होगी। ताहम कराची समेत सिंध में एक सर्कुलेशन हवा के कम दबाव की सूरत में कराची के ऊपर से गुजरेगा और आने वाले मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता और इतवार 5 से 6 रोज़ कम से कम कराची में बारिश के इम्कानात होंगे। 9, 8, 10, 11, 12, 13 और 14 अगस्त इंतहा में कराची के लिए इन दिनों के दौरान कराची में बारिश की कुल मिकदार 200 से 300 मिलीमीटर से भी ज़्यादा हो सकती है, जिसके बायस शहर के मुख्तलिफ इलाकों में अर्बन फ्लडिंग और सैलाबी